देश और दुनिया की हर खबर से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और दबाएं ये बेल आइकॉन ताकि हर लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंच सके सबसे पहले। कानपुर यूपी इस शहर से एक अजीब मामला सामने आया है। दूल्हे की माने तो दुल्हन के प्रेमी ने वरमाला के बीच स्टेज पर चढ़कर अपने प्यार का इजहार कर दिया। मामला पुलिस तक जा पहुंचा। हालांकि लड़की वाले ऐसी किसी घटना से साफ इनकार कर रहे हैं। उनका आरोप है कि लड़के वाले दहेज की डिमांड कर रहे थे। जैसा कि दूल्हे का आरोप है, दुल्हन का प्रेमी शादी में पहुंचा, फिर जयमाला के बीच स्टेज पर चढ़कर माइक से अनाउंस किया, हेलो एवरीबॉडी, आपसे कुछ कहना चाहता हूं। इसके बाद उसने दुल्हन से कहा, आई लव यू। लड़की का नाम आई वॉन्ट टू मैरी यू। यह सुनते ही दूल्हे ने वरमाला डालने से मना कर दिया। लड़के वाले सीधे थाने जा पहुंचे। बारात लखनऊ के कपूरथला से नौबस्ता थाना क्षेत्र आई थी। दूल्हा मनोज SBI में क्लर्क है। 19 अप्रैल को मनोज बारात लेकर नौबस्ता पहुंचा था। मनोज ने बताया, जब जयमाला का कार्यक्रम चल रहा था तभी एक युवक स्टेज पर माइक लेकर चढ़ गया। जब वो माइक लेकर आया तब उन्होंने सोचा कि वो एंकर होगा जो प्रोग्राम को प्ले करेगा, लेकिन युवक माइक से अपने प्यार का इजहार करने लगा। यह सुनते ही लड़की ने अपने भाई को इशारा किया। जब लड़की का भाई उसे भगाने लगा तो वो चिल्लाने लगा कि उसके पास लड़की के वीडियो, चैट और मैसेजेस हैं। दूल्हे के मुताबिक जब उसने शादी से इनकार किया तो लड़की वालों ने पुलिस को बुलाकर दहेज का इल्जाम लगा दिया। उधर लड़की के परिजनों का कहना है कि उन्होंने शादी पर 5 लाख रुपए खर्च किए हैं। लड़के वाले कार की डिमांड कर रहे थे, जिससे विवाद की स्थिति पैदा हुई। लड़की वालों ने प्रेमी के हंगामा करने जैसे आरोप को गलत बताया। SP साउथ अशोक वर्मा के मुताबिक लड़की और लड़के पक्ष के लोग एक दूसरे पर अलग अलग आरोप लगा रहे हैं। मामले की जांच चल रही है।